कुछ लोग फटाके का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। इसे देखो, इसके हाथ में लग चुका है, हाथ से खून अलग निकल रहा है। और कुछ लोग तो पटास को, मसाले को भर भर के पंप में चला रहे हैं। तो भाई ऐसा ना करें। मसाला पटास जो भी है उसे हिसाब से ही पंप में भर के चलाएं। ज़्यादा भरोगे तो वो तुम्हारे हाथ में भी लग सकता है। तो भाई बताना था, बता दिया। फटाफट से ये वीडियो शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में, ताकि ये लोगों को समझ में आ जाए और ऐसा गलत इस्तेमाल ना करें। आपकी मर्जी है, अब आप वीडियो शेयर करो या ना करो।